नाभि साइड होगी या डीवी आ रही चेक इसको। थोड़ी सी अप साइड सीधे सीधे लेके पैरों को बिल्कुल ढीला उठाने नहीं नीले जोड़ जाने दो बिल्कुल भी नहीं। सभी पैरों को यहीं रोक के रखना थोड़ी देर नीले जोड़ दोबारा से रोको 1 मिनट रिलैक्स छोड़ो नीले छोड़ो पैर थोड़ा नीचे जाओ अभी 5-6 सेकंड के लिए रोकना है नीले छोड़ो फिर से रोकना है नीला छोड़ो अभी देखो आ रहा है इधर